भेड़ियों का झुंड चाहे कितना भी बड़ा क्यों ना हो, लेकिन उसमें एक भेड़िया ऐसा होता है जिसकी कमांड को हर भेड़िया फॉलो करता है, और वो भेड़िया होता है अल्फा मेल, जिसे भेड़ियों का सरदार भी कहा जाता है। अल्फा मेल ग्रुप का सबसे ताकतवर और सबसे बुद्धिमान भेड़िया होता है। इनके ग्रुप में बूढ़े, बच्चे, माँ और ताकतवर भेड़िए होते हैं। बूढ़े भेड़ियों के पास अच्छा एक्सपीरियंस होने की वजह से ये ग्रुप को सुरक्षित जगह ले जाने का काम करते हैं। वही ग्रुप के ताकतवर भेड़िए बच्चों और माओ का ख्याल रखते हैं ताकि कोई भी जानवर इन पर हमला ना कर सके। और जो पूरे ग्रुप का ख्याल रखता है वो है अल्फा मेल। ये झुंड का सबसे अग्रेसिव भेड़िया होता है। अगर झुंड में से कोई भी भेड़िया गायब हो जाता है तो ये अल्फा हर हदों को पार कर सकता है। तब ये इतना ज्यादा खतरनाक बन जाता है कि बदला लेने के लिए किसी को भी जान से मार सकता है।